की खीर बनाना बताती हूँ। तो ये कद्दू मैंने मंगाया था और ये थोड़ा सा पका हुआ है, ज़्यादा पका नहीं है लेकिन पका है, ठीक है। पका हो कच्चा हो कोई भी हो चलेगा, लेकिन पका हो तो ज़्यादा बेस्ट बनती है, ज़्यादा अच्छी टेस्टी बनती है। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कच्चा हो पका हो दोनों से बन जाती है। तो मैं इसको अच्छे से छील के छोटे छोटे पीस काट के और इसको अच्छे से वॉश करके मैं कढ़ाई में देसी घी डाल के धो के अच्छे से मैं इसको पकाऊंगी कढ़ाई में और थोड़ा सा सोडा लगा के। तो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे बनाती हूँ, देखते जाइए। तो इसको पकने के लिए अब हम क्या करते हैं, इसको ढक देते हैं, है ना। और धीमी आंच में, ये देखिए इतना धीमी नहीं, बस हल्की सी तेज रखनी है ना इसको, क्योंकि पानी यानी इसमें खुद ही निकल आता है, पानी नहीं डालना है। अगर हम तेज कर देंगे तो फिर वो गलेगा नहीं और जल्दी से पक जाएगा। तो इतनी आंच रखनी है, इस तरीके से इसको पकने के लिए छोड़ देना है और थोड़ी देर में इसको देखते रहना है और इसको बनाते समय चमचे का प्रयोग करना। तो देखिए जरा हमारे कद्दू की क्या हालत हुई है। मैं एक बार फिर देख चुकी हूँ, तो ये दूसरा राउंड देख रही हूँ। तो कद्दू हमारा गल गया है और ये देखिए चमचा मैं इसीलिए प्रयोग करती हूँ कि चमचा की पेंदी से इसको और इसको दबा दबा के इसके जितने पीस हैं तो अच्छे से जो है हम इसको दबा दबा के मिक्स कर देंगे। तो ये जितनी अच्छे से इसकी घुटाई हो जाएगी ना, उतनी अच्छी खीर हमारी बनेगी। तो मैंने देखिए मेरे पास इस समय वो नहीं था, खाने वाला सोडा नहीं था, तो मैंने बेकिंग पाउडर का यूज किया। आप खाने का सोडा ही डालें, वैसे कोई बात नहीं, खाने का आइटम ये भी खाएं, सॉफ्ट कर देता है चीज़ों को, टेस्ट खराब नहीं होता है, वही टेस्ट आता है। तो इसकी जितनी कद्दू के पीस रह गए ना, उनको अच्छे से फोड़ देना है ऐसे चमचा की पेंदी से। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल खीर की कंडीशन में आ गया है ना। अब इसको हम दूध के साथ पकाएंगे, ये जितना ज़्यादा पक जाएगा बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कद्दू कहाँ गया ना। कद्दू का तो पता नहीं चलेगा कहाँ गया कद्दू का पेस्ट बन गया ना। अब इसमें देखिए गुड़ तोड़ के रखा है, दूध है और ये मेरा कद्दू जो खीर बना रही थी आज गुड़ की, है ना। अब इसकी हालत ये हो गई है कि इसको दूध और गुड़ डालने का टाइम आ गया है, तो मैं वो भी आपको दिखा दे रही हूँ साथ में। तो मैं इसमें अब दूध डाल देती हूँ और गुड़ भी डाल देती हूँ, चलिए एक साथ दिखा देती हूँ आपको, है ना। और इसमें पड़ेगा दूध, इसको खूब अच्छे से भूंज डालना है, एकदम कलर इसका गोल्डन वाला आ जाए तब तक ये पकेगी। और इधर मेरी खीर भी रेडी हो जाएगी। तो इसको भी पकने में टाइम लगेगा, उसको भी पकने में टाइम लगेगा, तो दोनों चीज़ अभी पक रही हैं। लेकिन हाँ दोनों आइटम बहुत हेल्दी हैं, तो मैं आपको सलाह दूंगी कि आप लोग जरूर बनाएं और खाएं और सेहतमंद रहें।